हेलो गाइस, आज मैं बना रही हूँ चिकन करी। तो उसके लिए मैंने आधा किलो चिकन लिया है और बहुत अच्छे से धो लिया है। मैंने एक प्याज लिया है बड़ी और 2 टमाटर लिए हैं। तो आज मेरे पास लहसुन और अदरक का पेस्ट नहीं है, तो पहले हम लहसुन को तेल में कर लेंगे और एक अदरक का टुकड़ा लिया है। मैं इसको तेल में फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि टमाटर के साथ इसको पीस लूँगी मैं, तो इसके कच्चे लहसुन की स्मेल नहीं आएगी। ब्राउन हो गया है, इसको मिक्सी में डाल लेते हैं। मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं लिया है, कम तेल में चिकन फ्राई। तो मैं इसको लहसुन के साथ ही पीस लेती हूँ। टमाटर मैंने काट लिया है और ये अदरक भी इसमें डाल लेते हैं। डाल देती हूँ मैं थोड़ा सा नमक और इसको फ्राई करके बहुत ही बढ़िया बनेगा ये। अब ये हो गया है फ्राई, बहुत ज़्यादा काला नहीं करा मैंने। तो अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। मैंने इसको कढ़ाई को साफ़ करा है, क्योंकि वो चिपक जाता तेल। तो मैं इसमें दोबारा से तेल डाल रही हूँ और तेल भी गरम है, कढ़ाई गरम हो गई है। तो इसमें डाल देते हैं प्याज और प्याज को अच्छे से ब्राउन कर लेती हूँ। तो प्याज मेरी हो गई ब्राउन, तो मैं इसमें टमाटर डाल देती हूँ। मैंने 2 चम्मच दही ली है और दही को फेंट लिया है और वो भी इसमें डाल देते हैं। अभी हमने कोई मसाला नहीं डाला, नमक नहीं डाला, तो हम दही भी इसके साथ ही भून लेती हूँ। अब मेरी दही भी ब्राउन हो गई और टमाटर भी। तो अब डालते मसाले। तो 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच रेड चिल्ली पाउडर और नमक पहले भी डाला मैंने, तो स्वाद अनुसार। आधा चम्मच हल्दी और अब इसको हम भून लेते हैं थोड़ा सा 2-4 मिनट और। अब मेरा मसाला भून गया है, तो मैं इसमें चिकन ऐड कर देती हूँ और इसको थोड़ा सा और भून लेते हैं। मैं आधी कटोरी पानी डालती हूँ, मैं डाल के फिर थोड़ा सा और भून लेती हूँ। चम्मच कश्मीरी मिर्च ले रही है, इससे तो बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। बहुत अच्छे से भून लिया है, इसमें तेल छोड़ दिया है। अब इसमें करेंगे पानी ऐड, क्योंकि ये चावल के साथ बना रही हूँ मैं। तो इसमें मैंने बड़ी 3 कटोरी मेजर करके रखा हुआ है। तो इसको गलेगा भी ये, 10 मिनट तो लगेंगे इसको गलने में। तो इसको ढक देते हैं। तो चिकन बन के मेरा रेडी हो गया है। तो आधा चम्मच मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। ये मेरे घर का पिसा हुआ गरम मसाला है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही स्ट्रॉन्ग है ये, तो इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं डाला। ये मेरी चिकन करी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है और मैंने इसका लिंक इंस्टाग्राम पे भी डाला है, फेसबुक पे भी डाला है। तो गाइस, पूरी रेसिपी देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल शकुंतला गोडियाल ऑल रेसिपी के नाम से है, तो आपको फुल रेसिपी उस पर मिलेगी। अगर मेरा करी चिकन पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय बाय, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।